बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। अच्छा दोस्तों, आज हम आप सब के लिए एक ऐसा कहवा लेकर आए हैं जो कि उन तमाम चीज़ों का मजमुआ है जिसको हम आम रूटीन में नज़रअंदाज कर देते हैं क्योंकि हमें उन चीज़ों की अफादियत के बारे में नहीं पता होता। सो लिहाजा दोस्तों, आज हम उन तमाम चीज़ों को इकट्ठा करके आपके सामने एक कहवा पेश करेंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपको वीडियो हमारी पसंद आएगी। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं। और अगर हमारे किसी नए भाई ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे, बेल के आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपके पास बर वक्त पहुंच सके। आए दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं और आपको बताते हैं कि आपको ये कहवा बनाने के लिए किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। आए दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा दोस्तों, इसमें सबसे पहले जामुन के पत्ते। जैसा कि आपको पता है कि अरसा दराज से जामुन के पत्ते पेट के अमराज के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके बाद दोस्तों, नीम के पत्ते। नीम के पत्तों के बारे में भी मशहूर है कि नीम के पत्ते बजाते खुद एक एंटीबायोटिक हैं। इसके बाद दोस्तों, सुहांजना के पत्ते। सुहांजना के पत्ते के बारे में दोस्तों आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर दूं। अच्छा दोस्तों, लोग इसको मोरिंगा ट्री के भी नाम से जानते हैं, मोरिंगा ट्री, और इसको उर्दू में सुहांजना का दरख्त कहते हैं क्योंकि दोस्तों इसमें 200 से जायद बीमारियां, छोटी बड़ी बीमारियों का इलाज है। इसलिए लोग इसको डॉक्टर पौधा के नाम से भी जानते हैं। इसको मिराकल ट्री भी लोग कहते हैं। तो लिहाजा दोस्तों, ये दरख्त आम है लेकिन लोग इसकी अफादियत के बारे में नहीं जानते, इसलिए लोगों को इसके बारे में नहीं पता। आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ आगे। इसके बाद दोस्तों, इसके अंदर पुदीने के पत्ते इस्तेमाल किए जाएंगे। इसके अलावा नींबू इस्तेमाल किया जाएगा, सौंफ इस्तेमाल की जाएगी जायके के लिए। इसके अलावा छोटी इलायची इस्तेमाल की जाएगी खुशबू के लिए। और ये कलवंजी के दाने, जैसा कि हदीस से साबित है कि कलवंजी में मौत के अलावा हर मर्ज का इलाज है। ये दोस्तों मैंने नीम के पत्ते निकाल के रखे हैं, ये पुदीने के पत्ते और ये सुहांजना के पत्ते। दोस्तों, ये सुहांजना का दरख्त आम है, ये आपको बासानी सुहांजना के पत्ते मिल जाएंगे। आए दोस्तों, अब शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि इसको किस तरह तैयार किया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा दोस्तों, आपने एक बर्तन में तकरीबन 1 लीटर पानी ले लेना है। बिस्मिल्लाह। एक बर्तन में 1 लीटर पानी डाल लेना है। और पहले दोस्तों, उसके अंदर सबसे पहले दोस्तों ये सुहांजना के पत्ते, मोरिंगा ट्री, जिसको मोरिंगा ट्री इंग्लिश में कहते हैं, आपको आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, ये जो मैं पत्ते लेके आया सुहांजना के, ये थोड़े छोटे पत्ते थे, इसलिए मैं ये ज़्यादा डाल रहा हूँ। अगर जो आप लेकर आएंगे, अगर वो उन पत्तों का साइज़ बड़ा होगा तो आपने 10 से 15 पत्ते डालने हैं। दोस्तों, ये पत्ते ज़्यादा हैं क्योंकि इनका साइज़ छोटा है। ये मैं अंदाजे से तकरीबन 50 से 60 अदद पत्ते इसमें डाल रहा हूँ क्योंकि ये छोटे साइज़ के पहले दोस्तों। अगर आप बड़े साइज़ के पत्ते लेंगे तो आपने 15 से 20 अदद पत्ते डालने हैं। इसके बाद पहले दोस्तों पुदीना डाला जाएगा। इसमें पुदीने के पत्ते 8 से 10 अदद। बिस्मिल्लाह। इसके बाद पहले दोस्तों नीम के पत्ते ऐड किए जाएंगे। बिस्मिल्लाह। इसके बाद पहले दोस्तों ½ टेबल स्पून इसमें सौंफ ऐड की जाएगी टेस्ट के लिए। बिस्मिल्लाह। इसके बाद कलवंजी के 8 से 10 अदद दाने इसमें ऐड किए जाएंगे। बिस्मिल्लाह। और 2 अदद छोटी इलायची खुशबू के लिए इसमें हम ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाह। अच्छा दोस्तों, अब इसको हम 20 से 25 मिनट तक अच्छी तरह उबालेंगे ताकि ये अगर ये 3 से 4 कप हैं तो ये 2 कप रह जाए। इसको 2 से 3 उबाल अच्छी तरह देंगे और उसके बाद दोस्तों हम आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह। अच्छा दोस्तों, हमारा कहवा माशाल्लाह अच्छी तरह पक चुका है। ये देखें, माशाल्लाह बहुत अच्छा इसका निकला है कलर, और ये खुश जायका लग रहा है माशाल्लाह। अब इसको सर्व करते हैं। बिस्मिल्लाह।
बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह बहुत अच्छी खुशबू आ रही है प्यारे दोस्तों, माशाल्लाह। अच्छा प्यारे दोस्तों, अब दोस्तों इसमें शहद ऐड करेंगे। आप हस्बे जायका इसमें शहद ऐड कर सकते हैं, मीठा। शहद भी दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि सेहत के लिए बहुत मुफीद है, इसलिए इसका इजाफा इसके अंदर सोने पर सुहागा होगा इंशाल्लाह। दोनों में तकरीबन हाफ टेबल स्पून हम शहद ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाह, और इसको अच्छी तरह हिला देंगे। बिस्मिल्लाह। अब प्यारे दोस्तों मैं आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह प्यारे दोस्तों, बहुत अच्छा खुश जायका, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये सेहत के लिए बहुत मुफीद है। प्यारे दोस्तों, मौसमी खांसी, नज़ला ज़ुकाम, बुखार, इन चीज़ों में ये बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा मेरे कोई भाई को बाज़ भाई बोलते हैं कि हमें नींद की कमी है, नींद नहीं आती और बेचैनी सी रहती है, स्ट्रेस में वो रहते हैं। इसके अलावा मैदे के अमराज हैं, पेट के अमराज हैं, इन सब चीज़ों का दोस्तों, इन सब चीज़ों का इलाज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस कहवे में है। आप दिन में एक बार निहार मुँह इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। दिन में एक बार नहीं तो मेरे भाइयों एक हफ्ते में एक बार ज़रूर इसका इस्तेमाल कीजिए, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको शिफा देगा। इसी के साथ दोस्तों आज की वीडियो का इख्तिताम कि अल्लाह ताला आपको हर किस्म की बुराई, बीमारी और आजमाइश से महफूज रखे, आमीन। अपने दोस्त हुज़ैफा को दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।